गाइस ये देख पा रहे हो कि आप ये रेड ब्लॉक्स, मैं आज रेड ब्लॉक्स और रेड चिप में डिफरेंस बताऊंगा, क्या क्या डिफरेंस है। साथ में ये क्योंकि पौधे भी आसान नहीं बताना। इसमें साइज इशू रहता है और कलर अच्छा आता है। थिनिंग करनी बहुत ज़रूरी है इसके लिए, ये देख सकते हैं आप। और साथ में ये देखिए इसका प्लांट आप देख सकते हैं यहाँ पे। और इसके ही साथ में यहाँ पर रेड चीफ का प्लांट है, तो इसमें देख सकते हैं कितना अच्छा साइज़ बन चुका है। ये देखें, ये थोड़ा मेरे कल कैमरा में प्रॉब्लम भी है थोड़ा। ये देख सकते हैं कितना अच्छा साइज़ बन चुका है। ये देखो इस प्रकार।